بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فرمایا جب عیسیٰ علیہ السلام کے بارے جو مریم حضرت مریم کے فرزند ارجمن تھے بات ہوئی اور ان کا حال بیان کیا گیا تو یہ مشرکین مکہ اور آپ کی قوم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قومی بھائی جو ہیں اس میں جھگڑا کرنے لگے اور کہنے لگے بھئی یہ تو عیسیٰ علیہ السلام کی بھی تو سارے عیسائی پوجا کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں معبودان اللہ کے سوا جس کی پوجا کی جائے وہ تو جہنم میں جائے گا تو پھر عیسیٰ علیہ السلام پر بھی یہی قانون لاگو ہوگا تو بڑے اس بات پہ خوش ہوئے کہ ہمارے بت ہی نہیں جائیں گے پیغمبر بھی جائیں گے فرشتوں کی پوجا ہوتی ہے وہ بھی جائیں گے وقالوا آلہتنا خیر ام ہو وہ کہنے لگے پھر ان سے تو پھر ہمارے بت ہی بہتر ہیں اگر کسی انسان ہی کی پوجا کرنی ہے اپنے جیسے بندے کی پوجا کرنی ہے تو یہ جنہیں ہم پتھر کا بت ہیں ان ہم دیوی دیوتا ان میں مانتے ہیں نا پتھر کی پوجا تو نہیں کرتے تو دیوی دیوتا تو ایک نظر نہ آنے والی غیبی طاقتیں ہیں بہرحال وہ عالم انسانیت اور بشریت سے تو بالا تر ہیں پھر تو ہم اچھے ہیں پھر تو ہم حق پر ہیں ما ضربوہ لک الا جدلا اللہ کریم فرماتے ہیں یہ باتیں جو یہ کر رہے ہیں یہ صرف آپ سے جھگڑنے کے لیے کر رہے ہیں اندر سے یہ بھی جانتے ہیں کہ ایسی تعلیمات عیسیٰ علیہ السلام کی نہیں تھیں وہ اللہ کے نبی تھے انہوں نے اللہ کی طرف دعوت دی حق بیان کیا اب اگر کوئی گمراہ ہو کر ان کی پوجا کرنا شروع کر دے انہیں اللہ کا بیٹا کہنا شروع کر دے تو اس کا ذمہ دار وہ ہے جو کہہ رہا ہے یہ ان کی تعلیمات نہیں ہیں وہ ان کا بھی نافرمان ہے اللہ کا بھی نافرمان ہے سزا وہ بھگتے گا تو اللہ فرماتے ہیں جانتے یہ بھی ہیں آپ سے جھگڑا کرنے کے لیے انہیں ایک بات مل گئی اس لیے کہ یہ قوم ہی جھگڑالو ہے عیسیٰ علیہ السلام کیا تھے ان ہوا اس کے سوا وہ کیا تھے الا عبدا وہ ہمارے بندے تھے میری مخلوق تھے میرے بندے تھے انعمنا علیہ ہم نے ان پر انعام فرمایا نبوت سے سرفراز فرمایا ان کی تخلیق معجزاتی طور پر کی بغیر باپ کے انہیں پیدا فرمایا یہ بھی ہمارا انعام تھا کہ مخلوق میں ایک منفرد شخصیت آدم علیہ السلام کے بعد حوا کے بعد ایک منفرد شخصیت پھر ہم نے ان پر انعام کیا انہیں نبوت سے سرفراز فرمایا وجعلناه مثلا لبنی اسرائیل اور بنی اسرائیل کے لیے انہیں اللہ کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی اور معجزہ بنایا ایک کمال ہستی بنائی اور تم اس بات پہ حیران ہوتے ہو کہ جی بغیر باپ کے کیسے پیدا ہو گئے فرمایا اللہ ہر چیز پہ قادر ہے اگر وہ چاہے ولو نشاء لجعلنا منکم ملائکتا فی الارض یخلفون اگر ہم چاہیں تو انسانوں میں سے فرشتے پیدا کر دے آئندہ جو اولاد پیدا ہو وہ انسانوں کی انسانوں فرشتے ہوں اور اس کے بعد زمین کے وارث وہ بن جائے
हमारी कुदरत को कौन रोक सकता है? अगर हमने बग़ैर बाप के ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो बग़ैर माँ बाप के आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, बग़ैर माँ बाप के वजूद आदम से हवा अम्मा हवा को पैदा कर दिया, तो ये तो फिर इंसान के वजूद से इंसान ही पैदा हुआ ना। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बतन मुबारक से ईसा अलैहिस्सलाम, वो भी इंसान थे, ये भी इंसान है। हम कादिर हैं, चाहें तो इंसानों में से फरिश्ते पैदा होने लगे, कौन रोक सकता है? और तुम्हारे बाद ज़मीन पे वो मालिक बन जाए, वो वारिस बन जाए। और ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं उनकी ज़ात तो अजीब शख्सियत है, अजीब हस्ती है उनकी। इन्नहु इल्मुन लिस्सा फला तमतरुन्ना बिहा, वो तो क़यामत की दलील में से हैं, क़यामत के दलाइल में से एक दलील हैं कि जिस तरह वो बग़ैर बाप के पैदा कर सकता है, इसी तरह मुर्दों को ज़िंदा भी कर सकता है। फिर दूसरी बात, उनका आसमानों पे जाना, फिर आसमान से ज़मीन पे आना, दज्जाल वगैरह को कत्ल करना, रियासत बनाना, ये भी क़यामत की निशानियों में से है कि उनके बाद फिर क़यामत आएगी। तो उनका वजूद दो तरह से क़यामत के दलाइल पेश करता है कि जैसे बग़ैर बाप के पैदा कर दिया, इसी तरह मरे हुओं को ज़िंदा भी कर सकता है। जैसे उन्हें ज़िंदा आसमानों पे उठा लिया, वो कादिर है, जिसको जहाँ चाहे रखे। इसी तरह वो अहले जन्नत को जन्नत में और अहले जहन्नम को जहन्नम में ले जाएगा, वो कादिर है, जिसको जहाँ ले जाए, जो जिसका हकदार होगा वो वहाँ ले जाएगा। तीसरी बात कि उनका फिर आसमानों से नाजिल होकर ज़मीन पर बसना, शादी करना, रियासत बनाना, दज्जाल वगैरह को कत्ल करना, कुफर को मिटाना, इस्लामी रियासत कायम करना, ये भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है कि इसके पीछे फिर क़यामत ही आएगी, क़यामत करीब होगी। वइन्नहु लइल्मुन लिस्सा, वो तो क़यामत की दलाइल में से एक दलील है, लिहाजा उनके बारे में किसी शक में गिरफ्तार ना हो जाओ कि ये कैसे हो गया, ये क्यों हो गया। अल्लाह की कुदरत पे एतमाद करो। वत्तबिऊन, और इन्हें फरमा दीजिए कि मेरा इत्तेबा करो, सिवाय इत्तेबा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम के कोई जाय पनाह नहीं, कोई हदायत नहीं, कोई नेकी नहीं, कोई भलाई नहीं, कहीं नफ़ा नहीं। हाजा सिरातुम मुस्तकीम, इत्तबाए रिसालत पनाही सीधा रास्ता है। हुजूर की बेसत आली के बाद हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाया करते थे कि हर नबी बारगाह इलाही का एक दरवाज़ा है जो उसकी दर उसके बारगाह में खुलता है। जिस नबी का दामन थाम लो वो अल्लाह की बारगाह में ले जाता है, लेकिन सारे दरवाज़े यके बाद दीगरे बंद होते चले गए, हत्ता कि सब बंद हो गए। अब सिर्फ एक दरवाज़ा है, वो है इत्तबाए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सहाबे कराम बैठे कुछ और आँख देख रहे थे मस्जिद नबवी में, हुजूर हुजरे मुबारक से जलवा अफरोज़ हुए और पूछा क्या पढ़ रहे हो, क्या है ये? अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, तौरात के कुछ पुराने कदीम और आँख हैं, वो हम देख रहे हैं। तो रुख अनवर मुतगयर हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नाराज़ होते थे तो चेहरे पे सुर्खी आ जाती थी, रुख अनवर का रंग बदल जाता था, तो सब डर उठे।
फरमाया तुम आज तौरात पढ़ रहे हो, लौ काना मूसा हय्यन, आज अगर मूसा अलैहिस्सलाम अपनी नबुव्वत शर्फ हम कलामी समेत इस आलम आबो गिल में ज़िंदा होते, लमा वसयहू इत्तबाअ कमा काल रसूलुल्लाह सल्लम, तो बग़ैर मेरे इत्तबा के उनके पास भी कोई चारा ना होता। आज अगर अम्बिया साबिकीन भी दुनिया में जलवा अफरोज़ हो जाएं, अल्लाह उन्हें वापस भेज दे, तो अपनी नबुव्वत अपने दीन पे नहीं, उन्हें मोहम्मद रसूलुल्लाह का इत्तेबा करना हो, कि फिर दूसरा कौन है जो इत्तेबा न करे और मंजिल पा ले। तो फरमाया वत्तबियून, मेरा इत्तेबा करो, सिर्फ़ ये सीधा रास्ता है। ईसा अलैहिस्सलाम ख़ुद नबी नहीं है, साहिब किताब हैं, उल-अज़्म रसूल हैं, उनकी पैदाइश भी मौजज़ाती है, उनका आसमानों पे जाना भी मौजज़ा है, उनका ज़मीन पे बसने के कितने मौजज़ात थे, मादरज़ाद अंधों को आंखें मिल जाती थीं, बीमारों को शफा मिल जाती थी, मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे, कब्र पे खड़े होकर पुराने दफन मुर्दों को कुंबे अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो कब्र से निकल आता था। ये सारे कमालात उनकी नबुव्वत के और मौजज़ात, और उनके पास अपनी किताब भी है। जब वापस ज़मीन पे आएंगे तो इत्तेबा इसी कुरान का और सुन्नत मोहम्मद रसूल का करें, अपनी किताब का नहीं। खुद साहिब किताब हैं, वो भी अल्लाह की किताब है, वो हक है। लोगों ने अगर तारीफ़ कर दी, बदल दी, तो वो मेरे आप के लिए है ना। जब ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे तो उनके लिए तहरीफ़ शुदा किताब तो नहीं है, उनको तो हकायक पता है, तो उस पर अमल करेंगे नहीं, अमल कुरान पर और सुन्नत रसूलुल्लाह पर होगा। तो फिर माँ और शुमा की क्या हैसियत है कि हम इत्तेबा न करें और कामयाब हो जाएं। और फरमाया वला यसुद्दन्नकुम शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, जहाँ भी इत्तेबाए रिसालत छूटता है ये तुमसे शैतान छुड़वाता है, ये रास्ते शैतान बंद करता है। वो तुम्हें कभी खौफ दिलाता है, ये करो ज़कात दे दोगे तो इतने पैसे चले जाएंगे, नुकसान हो जाएगा, तो नमाज की तरफ भाग रहे और वहाँ लेट हो जाओगे तो वो नाराज़ हो जाएगा, ये नुकसान हो जाएगा, वो नफ़ा हो जाएगा। फरमाया ये इत्तेबाए रिसालत के रास्ते रोकता है, शैतान के रुकने से मत रुक जाओ। इसलिए कि शैतान तो वाज़े दुश्मन है बनी आदम का, वो तो तुम्हारा दुश्मन है, वो तो आदम अलैहिस्सलाम की औलाद से दुश्मनी करता है। ईसा अलैहिस्सलाम भी जब मबूस हुए थे, वलम्मा जा ईसा बिल बय्यनाते काल कद जेतुकुम बिल हिकमत वलयुबय्यन लकुम बादल्लज़ी तख्तलिफून फीह वत्तकुल्लाह वातीउन, तो उन्होंने भी लोगों से यही फरमाया था कि मैं वाज़े मौजज़ात लेकर मबूस हुआ, बग़ैर बाप के पैदा हुए, पैदा होते ही एक दो दिन उम्र थी तो लोगों से कलाम किया, ऐलान नबुव्वत किया, अपने नबी होने का बताया, दीन की बातें बताईं, मैं अल्लाह का बंदा और उसका नबी हूँ। आतानी अल किताब, अल्लाह ने मुझे किताब बता फरमाई है, मुझे ये हुक्म दिया है, नमाज कायम रखो, माँ का एहतराम करो, और इन मौजज़ात के साथ जे तुकुम बिल हिकमा, मैं तुम्हारे लिए दानाई यानी अल्लाह के राह की हकीकी रहनुमाई लेकर आया हूँ। दानाई दुनिया में क्या है? दानश ये है कि तमाम खवास्तों को छोड़कर अल्लाह अल्लाह के रसूल का इत्तेबा कर ले, ये सबसे बड़ी दानशमंदी और अकलमंदी है। और जिन बातों में तुम्हें इख्तलाफ़ है और मज़हबी और दीनी अकायद और मालूमात में झगड़ रहे हो,
उनमें फैसला कर दूँ, तुम्हारे इख्तिलाफात ख़त्म हो जाए। मैं तुम्हें हक हक एक बात होती है जो ठोस होती है, मैं तुम्हें वो हक बता दूँ। फत्तकुल्लाह, सो अज़मत इलाही को सामने लाओ, अज़मत इलाही का इदराक व एहसास करो, उसकी नाराज़गी से डरो, और उसके बचने का तरीका ये है कि मेरा इत्तेबा कर लो। वह अतीयून, जो मैं कहता हूँ वो मानो, जैसा मैं कहता हूँ वैसा नज़रिया अकीदा रखो, वैसा अमल करो। इन्नल्लाहा व रब्बी व रब्बुकुम, यकीनन अल्लाह ही मेरा पालनहार है, पैदा करने वाला, वजूद अता करने वाला, नबुवत और अज़मत नबुवत देने वाला, वलूम अता करने वाला, मोजज़ात अता करने वाला अल्लाह ही है। मेरा भी और तुम्हारा परवरदिगार भी अल्लाह है। तुम्हें भी ये वजूद, ये शऊर, ये अकल, ये बातें करने की कुव्वत, ये जो शोर तुम का, ये सारी ताकतें उसी ने दी हैं। फ़ाबुदू हो, लिहाजा उसी की वहदहु ला शरीक की इबादत करो। जिसने पैदा किया है, जिसने तमाम नेमतें और तमाम ताकतें दी हैं, सिर्फ उसकी इबादत करो। हाजा सिरातुम मुस्तकीम, ये बड़ा सीधा रास्ता है। सीधा रास्ता सिर्फ एक होता है, आप दो नुक्ते लगा लें तो बेशुमार खतूत से आप उन्हें मिला सकते हैं। कहीं कहीं से ख़त फिरा कर लाएं, दूसरे नुक्ते से मिला दें, मिल गया। लेकिन सीधा ख़त वो होगा जो उन दो नुक्तों के दरमियान कम अज़ कम फासला होगा और उसमें कोई टेढ़ापन नहीं, वो ख़त मुस्तकीम उसे कहते हैं। ख़त मुस्तकीम कौन होगा? जो दो नुक्तों को सीधा बगैर किसी टेढ़ापन के मिलाए, जिसमें टेढ़ापन नहीं होगा, उससे सब कम सबसे कम फासला होगा। तो दीन सिरात मुस्तकीम है, यानी अल्लाह की रज़ा को पाने का तुक सीधा रास्ता। नबी अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर एक सीधी लकीर बनाई और उससे दाएं बाएं बहुत सी लकीरें दोनों तरफ बनाकर फरमाया कि ये दरमियानी जो है खत्ते मुस्तकीम, ये अल्लाह का रास्ता। ये जितने इससे दाएं बाएं निकल रहे हैं, ये सब शैतान का इत्तेबा है। तो फरमाया बिल्कुल सीधा रास्ता ये है कि जो तुम्हारा परवरदिगार है, इबादत उसी की करो। इबादत क्या होती है? भलाई की उम्मीद या नुकसान के डर से इताअत करना इबादत होती। فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِنْ بَيْنِهِمْ, मगर उनके कितने फ़िरके बन गए और उन्होंने आपस में इख्तलाफ किया, ग्रोह ग्रोह बन गए, आज़ाब बन गए, जत्थे बन गए, किसी ने कोई अकीदा अपना लिया, किसी ने कोई। فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ عَذَابِ يَوْمٍ أَلِيمٍ, जितनों ने इख्तलाफ करके नबी के इरशाद के ख़िलाफ़ अकीदे अपनाए, वो सब ज़ालिम हैं। और अफसोस है ऐसे ज़ालिमों पर, एक बहुत दर्दनाक दिन आ रहा है, कयामत का दिन होगा, बहुत दुखी, बहुत दर्दनाक, और उस दिन उन पर बहुत सख्त अज़ाब होगा। अपनी तबाही के असबाब कर रहे हैं, अल्लाह के नबी का तो कुछ नहीं बिगाड़ रहे हैं। हल यंजुरून अल्लसात अंतातियम बगतन फमला यशुरून, ये किस बात का इंतज़ार कर रहे हैं? क्यों नहीं मानते? बहस किए जा रहे हैं, तकरार किए जा रहे हैं, नहीं क्या पता क़यामत अचानक आ जाए और इन्हें पता ही ना चले। बैठे बैठे आदमी मर जाता है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद का मफहूम है कि जो मर गया एक तरह से उसकी क़यामत तो आ गई। मम मात फ़क़द काम क़यामत हुआ कमा काल रसूलुल्लाह सल्लम, दार अमल तो ख़त्म हो गया, दार जज़ा शुरू हो गया।
तो फरमाया इनके पास कौन सी दलील है कि ये दीन के मामले में जिरह करते हैं, बहसें करते हैं, कज बहसियाँ करते हैं, नए नए अकीदे घड़ लेते हैं, नए नए अमल ईजाद कर। भई सीधा सीधा अल्लाह अल्लाह के रसूल की अतात करो। और तुम्हारे पास क्या खबर कब तुम्हें आकर मौत दबोच ले, तुम्हारी क़यामत तो आ गई। अला खिलाबाज़ुहुम खिला योमज़िन बाज़ुहुम इला लिबाज़ बाज़ुहुम इल्लल मुत्तकीन। और ये जो दुनिया की दोस्तियाँ हैं ना, सियासी दोस्तियाँ, इख्तदार की दोस्तियाँ, मालो दौलत की दोस्तियाँ, इकट्ठे मिलकर रिश्वत लेने की दोस्तियाँ, मिलकर डाके मारने की दोस्तियाँ, मिलकर एक दूसरे के हुकूक, क़यामत के दिन ये सब एक दूसरे के दुश्मन होंगे। एक कहेगा या अल्लाह ज़्यादा कसूर इसका, दूसरा कहेगा नहीं इसने मुझे भी बरगलाया। ये जो गुनाह पर दोस्तियाँ हैं और बुराई पर दोस्तियाँ हैं और अपने अतात पर दोस्तियाँ हैं, फरमाया उस दिन ये दुश्मनियों में बदल जाएंगी और एक दूसरे के ख़िलाफ़ दो गवाहियाँ देंगे कि ये तो इसने मुझसे इसने करवाया था, वो कहेगा नहीं मुझसे इसने करवाया था। इल्लल मुत्तकीन, सिवाय अल्लाह के बंदों के, अल्लाह के नेक बंदे एक दूसरे को दुआ देंगे, एहसान मांगेंगे कि इसने मुझे तरबियत की थी, मैं दीन पर आ गया, इसने मुझे दीन की बात बताई थी, अल्लाह इस पर ज़्यादा मेहरबानी फरमा। दोस्ती वहाँ तकवा की होगी, वो एक दूसरे के दोस्त होंगे, एक दूसरे का भला चाहेंगे, एक दूसरे के किरदार को सराहेंगे, अल्लाह से दुआ करेंगे कि मैदान हशर में ये दुनियावी दोस्तियाँ दुश्मनियों में बदल जाएंगी। आज तो मिलकर रिश्वत ले लेते हैं, एक दूसरे से तआवुन करके बेईमानी कर लेते हैं, एक दूसरे से मिलकर कत्ल कर देते हैं, डाका कर लेते हैं, मशवरे करते हैं, जत्था बना लेते हैं, लोगों को लूट लेते हैं, गुनाह कर लेते हैं। फरमाया फ़र्दे क़यामत ये जो एक दूसरे के दोस्त हैं ना बदकार, ये एक दूसरे पर गवाहियाँ देंगे कि या अल्लाह मेरा कसूर कम ज़्यादा इसका, ये बेईमान है, ये कहता था ऐसा, वो कहेगा नहीं यार तू कहता था ऐसा करो। बारगाह उलूहियत में दुश्मन आज दोस्त बने हुए हैं, फिर वहाँ दुश्मन होंगे। इल्लल मुत्तकीन, दोस्ती होगी नेक लोगों, वो एक दूसरे की सफारिश करेंगे, वो कहेंगे अल्लाह तेरा रास्ता मुझे इसने, ये मेरी बड़ी मदद करता था इबादत करने में, ये मुझे साथ ले जाता था तेरा नाम सुनने में, ये मेरे साथ इसने मुझे मशवरा दिया। वो कहेगा नहीं अल्लाह ये खुद नेक था, मैंने भी इसके साथ तआवुन किया, ये भी तेरा बंदा था। वो एक दूसरे के दोस्त होंगे, दोस्ती नेकी की रह जाएगी, बुराई की दोस्ती दुश्मनी में बदल जाएगी। अब उसी लम्हे जब इंतहाई सख्ती होगी, मैदान हशर दहक रहा होगा, तो उसी लम्हे जब कुफार पर नाफरमानों पर इंतहाई सख्ती बरती जा रही होगी, उस लम्हे अल्लाह के बंदों को कहा जाएगा या इबाद, ऐ मेरे बंदो, अल्लाह के बंदे कौन होंगे, मखलूक तो सारी उसी की है। जो किसी ने कहा था ना कि मालिक सब का एक है, मालिक का कोई एक, मालिक सब का एक है, मालिक का कोई एक, लाखों में तो कोई नहीं है, अरबों में जाते, मखलूक तो सारी उसी की है, तो फिर मेरे बंदे किसको पुकारेगा। वो लोग जिन्होंने ख्वाहिशात नफ्स और शैतान के फंदों से बालातर होकर अल्लाह की इताअत की, नफ्स का मुकाबला किया, शैतान का मुकाबला किया, दारे दुनिया की तकलीफात और दुखों का मुकाबला किया, लेकिन अतात इलाही को हाथ से जाने नहीं दिया, उन्हें उस दिन आवाज़ लगाई जाएगी कि ऐ मेरे बंदो, कोई नफ्स का बंदा होगा, कोई ख्वाहिशात का बंदा होगा, कोई दौलत का बंदा होगा, कोई बुतों का बंदा होगा, कोई देवी देवताओं का बंदा होगा, इन सब से बचकर जिसने अमली ज़िंदगी में
अतात इलाही और इत्तबा रिसालत पनाही को इख्तियार किया, उन्हें ये मुईदे जहाँ फ़ज़ा सुनाया जाएगा कि ऐ मेरे बंदो, अब मैदान हशर में जहाँ का आलम ये होगा, वहाँ जब अल्लाह करीम किसी को अपना करके पुकारेंगे तो क्या आलम होगा। इरशाद होगा, ला खौफ़ुन अलैकुम अल्यौम वला अंतुम तहज़नून, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं, तुम पर आज कोई खौफ नहीं है, न तुम्हें कोई अफसोस होगा। खौफ होता है एक डर जो आइंदा के लिए होता है, बीमार ना हो जाऊं, गिर ना पड़ूं, कोई मार ना दे, इसे खौफ कहते हैं। हुज़्न होता है जो गुजरी, अफसोस होता है बीती बातों पर कि ये मैंने क्यों किया, ऐसा क्यों हो गया, ये गलती नहीं करनी चाहिए। फरमाया तुमने, तुम्हें न आज का न आज के बाद का कोई खौफ होगा, न तुमने जो बसर की उसका कोई दुख होगा। आज तुम दुखों से खौफ से बाला तर हो, इसलिए कि तुम वो लोग हो, अल्लज़ीना आमनु, वो लोग हो जिन्होंने मेरी बात मानी, मेरे नबी का इत्तेबा किया, मुझ पर ईमान लाए, अकीदा दुरुस्त किया, वकानू मुस्लिमीन, और तुम्हारी ज़िंदगी अतात से इबारत थी, तुमने तस्लीम करके मान कर बसर की। हमें इस उम्मत मरहुमा को अल्लाह करीम ने मुस्लिमीन ही का नाम दिया है, हम सब अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, और ये नाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिया हुआ है, उन्होंने मानने वालों को मुस्लिम और तस्लीम करने वाला और मुसलमान कहा था, अल्लाह करीम को पसंद आया। लेकिन कयामत को मुस्लिमीन कौन होंगे, नाम के नहीं, वाकई अमलन और अकीदतन, ईमानन और अमलन जिन्होंने वाकई माना वो मुस्लिमीन होंगे। या तो हम नस्ली मुसलमान और ख़ानदानी मुसलमान भी हैं ना, हम गिनती में तो हम सारे मुसलमान हैं, लेकिन वहाँ अकीदा खालिस होगा, अमल हुजूर के इत्तबा अमल में होगा तो मुसलमान माना जाएगा। फरमाया जाएगा, ऐ मेरे बंदो, तुम कोई खौफ नहीं, कोई, चूँकि काफिर को तो बड़ा अफसोस होगा गुज़श्ता पर भी कि करोड़ों कमाए, महल्लात बनाए, इतना सोना चांदी वो भी रह गया, दुनिया के जाने का भी दुख होगा, आगे अजाब और जहन्नम और गज़ब इलाही। फरमाया तुमने दुनिया में जो कुछ छोड़ा है उससे बेहिसाब ज़्यादा इनामात तुम्हें यहाँ मिल जाएंगे, फिर किस बात का दुख। मोमिन को तो कोई दुख नहीं होगा, अगर वो दुनिया में बादशाह हुक्मरान भी था तो इतनी नेमतें नहीं थी जितनी यहाँ मिल रही हैं, आर्जी थी, नापायदार थी, ये दायमी हैं, ये अबदी हैं, उनकी लज्जत दुनियावी थी, इनकी लज्जत अबदी और अजीब सी है। तो न तुम्हें गुज़श्ता का कोई अफसोस होगा, न आने वाले वक़्त का कोई डर होगा, इसलिए कि तुम्हारा ईमान भी दुरुस्त था और किरदार में भी तुमने अतात की, तुम मान कर चले, कानू मुस्लिमीन, मान कर चलने वाले थे। उदखुलुल जन्नत, जन्नत में दाखिल हो जाओ। अंतुम व अज़वाजुकुम, तुम भी और तुम्हारे वो अहलो अयाल भी जो तुम्हारा साथ देते थे ईमान में भी और अमल में भी। अज़वाजुकुम, जो तुम्हारे थे, तुम मेरे हो अब, जो तुम्हारे थे यानी जो तुम्हारी अतात अकीदे में भी करते थे अमल में भी करते थे। अज़वाजुकुम से ये मुराद नहीं है कि सिर्फ जो दुनिया में बीवियाँ थीं,
दुनिया में तो नूह अलैहिस्सलाम की बीवी ने पैगंबर के साथ उम्र बसर की, लूत अलैहिस्सलाम की बीवी ने पैगंबर के साथ उम्र बसर की। तो कुरान करीम फरमाता है क़यामत को उन्हें कहा जाएगा कि जहन्नम में दाखिल होने वालों के साथ तुम भी दाखिल हो जाओ। बात उम्र बसर करने की नहीं है, मोमिन का ख़ानदान वो है, मोमिन अल्लाह का है, उसका ख़ानदान वो है जो अल्लाह की अतात में उसका साथ देता है। तो फरमाया तुम भी अजवाजुकुम, तुम्हारे अजवाज भी, ख़ानदान भी, बीवियाँ भी, तुहबरून, बड़ी इज्जत व एहतराम से जन्नत में दाखला भी कोई खैरात मांगने की तरह नहीं होगा, इस्तकबाल होगा, इज्जत व एहतराम होगा, अल्लाह का इनाम होगा। युताफ़ु अलैहिम बिसियाफ़िन मिन ज़हबिन व अकवाब, वहाँ तो जन्नत में उनके खादिम और ग़ुलाम और अल्लाह की तरफ से मुकरर करदा फरिश्ते भी और ग़ुलमान भी, और वो तो सोने चांदी के बर्तनों में तरह तरह के खाने और मशरूबात पेश करेंगे। अब जाहिर है जहाँ बर्तन सोने चांदी के होंगे वहाँ की नशिस्तें कैसी होंगी, वहाँ का माहौल कैसा होगा, वहाँ जगह कैसी होगी, वहाँ की रोशनियाँ वो कैसी होंगी, उस एतबार से एक चीज़ को बताकर बाकी सारे को कयास करने का हुक्म दे दिया कि जहाँ बर्तन ही सोने चांदी के होंगे। अब वो सोना चांदी ये दुनिया वाला नहीं होगा, जन्नत का होगा, अबदी हमेशा दायमी रहने वाला। उनकी खिदमत करेंगे, सोने चांदी के गिलास और रकाबियाँ और बर्तन होंगे। फिर बात को समेटते हुए इरशाद फरमाया वफीहा मा तश्तहिल अनफुस, सादा सी बात है, जो चाहेंगे वो पाएंगे। गिना नहीं रब्बे करीम ने कि एक खाना होगा, दो होंगे, दस होंगे, एक मशरूब होगा, पांच होंगे, सात नहीं। फरमाया मा तश्तही हिल अनफुस, जो उनका दिल चाहेगा वो होगा, जिसकी ख्वाहिश करेंगे वो पाएगा। व तलज़ुर आयुन, जो उनकी निगाहों को भाएगा वो ही उन्हें मिलेगा, जो वो देखना चाहेंगे वो ही मिलेगा। जैसी नेमत की ख्वाहिश उनके दिल में पैदा होगी वो हाजिर कर दी जाएगी, जो चीज़ देखेंगे पसंद आएगी वो पेश कर दी जाएगी। एक हदीस शरीफ का मफहूम है, हुज़ूर सल्लम ने फरमाया कि जन्नत में कोई जन्नती किसी दूसरे साथी को देखेगा तो उसका लिबास उसे बड़ा पकेगा, वो बहुत खूबसूरत लिबास है। उसके दिल में ख्याल आएगा तो अपनी तरफ देखेगा तो उसका लिबास भी वैसे ही होगा। उसने दुआ नहीं की, मांगा नहीं, कपड़े बदले नहीं, तलाश नहीं की, उसके दिल में ख्वाहिश बहुत खूबसूरत लिबास है तो देखेगा उसका अपना भी वैसा ही होगा। या अल्लाह, नेमतों के जवाल का डर होता है, सेहत होती है डर होता है जाती रहेगी, जिंदगी होती है डर होता है मौत आ जाएगी, दौलत होती है डर होता है नुकसान हो जाएगा, चली जाएगी, छिन जाएगी, ओहदा और मर्तबा होता है, खतरा रहता है छिन ना जाए। फरमाया यहाँ कोई नहीं छीनेगा, वह अंतम फीहा खालिदून, अब तुम्हें हमेशा हमेशा यही रहना है। इन नेमतों को जवाल नहीं, इस हयात को मौत नहीं, इस सेहत को बीमारी नहीं, जन्नत में दाखिल हो जाओ, सब नेमतें तुम्हारी हैं, जो चाहोगे जो पसंद करोगे वो पाओगे, और हमेशा हमेशा के लिए अब ये तुमसे कोई छीनी नहीं जाएगी, कुछ नहीं होगा। तिलकल जन्नतुल्लती उरिस्तुमूहा बिमा कुंतुम तामलून, ये वो जन्नत है मैंने जिसका तुम्हें वारिस बना दिया, मालिक बना दिया। यानी जन्नत भी विरासत है, विरासत मुतकद्दिमीन से मिला करती है, बाप दादा से मिला करती है।
तो ये विरासत के तौर, तुमने दीन मौरूसी तौर पर लिया, तुमने कुरान विरासतन लिया, तुमने अहकाम शरीयत विरासतन लिए, तुमने ईमान बिन नबुव्वत विरासतन लिया, इसी तरह तुम्हें विरासतन हमने जन्नत दे दी। ये अब तुम्हारी जो विरासत में मिलती है वो मलकियत हो जाती है। बिमा कुन तुम तो अमलून तुम के, क्योंकि तुम्हारा किरदार अच्छा था, तुमने विरासत में जो अकीदा पाया उसे निभाया, जो किरदार पाया उसे निभाया। तो किरदार निभाया तुमने, अकीदे पे कायम रहे, तुम्हें विरासत में हमने जन्नत भी अता कर दी। लकुम फिया फाकियतुन कसीरतुन मिन्हा ता, उसमें बेशुमार फल होंगे, दुनिया में भी बेहिसाब फल हैं लेकिन गिने जा सकते हैं, हाँ गिने नहीं जाएंगे। फाकियतुन कसीरा, बेशुमार कसरत से बेपनाह फल होंगे। मिना ताकुलून, जन्नती खाएं पिएंगे उसमें। अब उसी मैदान में एक तरफ ये इनामात बढ़ रहे हैं, दूसरी तरफ फरमाया इन्नल मुजरमीन फी अज़ाब जहन्नम खालिदून, जिन्होंने जुर्म किए, नाफरमानी की, अकीदा खराब किया, किरदार खराब किया, उन्हें दोज़ख में डाला जाएगा और वो भी हमेशा रहेंगे। न जन्नत की नेमतों को जवाल होगा, न दोज़ख के अज़ाबों में कमी आएगी, न जन्नत में किसी को मौत आएगी, न जहन्नम में कोई मर सकेगा। हम फिया खालिदून, वही लम्हा है, वही दिन है, वही वक़्त है। एक तरफ अब्र रहमत बरस रहा है और दूसरी तरफ गज़ब इलाही है। ये फैसला हमारी इस ज़िंदगी के अकीदे और किरदार का है कि हम रहमत इलाही के साय में जाना चाहते हैं या गज़ब इलाही की तरफ भाग रहे हैं। दूसरों की बजाय हमें अपना मुहासबा करना चाहिए, मेरे अकायद व नज़रियात क्या हैं और मेरा किरदार क्या है। खामी कोताही गलती, उसके लिए तौबा का दरवाज़ा वहाँ है, अल्लाह से माफ़ी तलब करनी चाहिए। रोज़ाना ज़रूर इस्तग़फ़ार करना चाहिए, नबी करीम ने तलकीन फरमाई। फरमाया नाफरमान दोज़ख में डाल दिए जाएंगे, वो भी हमेशा रहेंगे, और ला युफत्तर अनहुम वहुम फिये मुबलिसून, फिर दोज़ख का अज़ाब कभी हल्का नहीं किया जाए, काम नहीं होगा। और मायूस और ना उम्मीद होकर पड़े होंगे कि अब कोई सुनने वाला नहीं, कोई मदद करने वाला नहीं, कोई बचाने वाला नहीं, क्या करें। मुसीबत खुद मुसीबत होती है, लेकिन मुसीबत में भी कुछ उम्मीदें होती हैं। बीमारी आती है तो उम्मीद होती है इस दवा से ठीक हो जाऊंगा, गिरफ्तार हो जाता है तो उम्मीद होती है कि वकील अच्छा करेंगे, जज को पैसे दे देंगे, छूट जाएंगे। हर मुसीबत के साथ उम्मीदें तो होती हैं, कोई ऐसी मुसीबत आ जाए जिसमें उम्मीद ही ना रहे तो फिर वो बहुत मुश्किल हो जाती है। फरमाया जहन्मियों को कोई उम्मीद नहीं होगी कि कभी हमारी दुआ सुनी जाएगी या कोई हमारी सिफारिश करेगा या कोई हमसे रियायत होगी, कभी नहीं। और जहन्नम का अज़ाब बढ़ तो सकता है, कम नहीं होगा, जहाँ से शुरू होगा कम नहीं होगा। वमा ज़लमना हम, अल्लाह के फरमाते हैं उनसे ये ज़्यादती हमने नहीं की, वलाकिन कानू हुम ज़ालिमून, ये खुद ज़ालिम थे, ये सारी ज़्यादती अपने आप के साथ खुद इन्होंने की है। अल्लाह करीम ने ज़्यादती नहीं की, अल्लाह तो इतना करीम है
कि हर नेकी पर वो अजर बढ़ा देता है, गुनाह की सजा उतनी ही रखी है जितना जुर्म किया। नेकी का इरादा करना कि मैं ये नेक काम करूँगा, वो काम न भी करे तो उस इरादे को भी नेकी तसव्वुर करके उस पर सवाब मिल जाता है। बुराई का इरादा करता है, बुराई करे नहीं तो उस इरादे को माफ़ कर दिया जाता है कि इसने अमल तो नहीं किया। रियायतें बड़ी हैं, लेकिन इन सब को छोड़कर अल्लाह की किताब, अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन सब नेमतों को छोड़कर ये शैतान और नफ्स के पीछे भाग गए, तो इन्होंने खुद अपने आप के साथ ज्यादती की है, भुगत रहे हैं। जहन्नम में कहेंगे दारोगा जहन्नम से, बना दो या मालिक यकदे अलैना रब्बुक। मालिक उस फरिश्ते का नाम है जो दोज़ख का दारोगा या इंचार्ज है, वहाँ तक बात पहुँचाएंगे कि यार ऐ मालिक तू ही हमारे लिए दुआ कर दे, अपने परवरदिगार से कह हमारी तो हमने दुनिया में हमने उसकी नहीं सुनी, या अब वो हमारी नहीं सुनता, दुनिया में थे हमने उसकी बात नहीं सुनी, आज वो हमारी नहीं सुनता तो हम क्या करें। तो आप ही कह दीजिए अपने परवरदिगार से हमें माफ़ नहीं करता न करे, यक दे अलैना, हमें तबाह कर दे, फना कर दे, इस अज़ाब से तो हम छूट जाएं, हमसे ज़िंदगी, हमारा वजूद, हमारी रूह, हर चीज़ ख़त्म हो जाए। वो जवाब देगा काला इन्नकुम माकिसून, तुम ख़त्म नहीं हो सकते, तुम्हें हमेशा रहना है, तुम्हें मौत नहीं आएगी, तुम्हें हमेशा रहना है। इरशाद होता है आज शिकवा करते हो, लकद जेनाकुम बिल हक, हमने पूरी तरह तुम्हारी हक की तरफ रहनुमाई की, किताबें भेजी, अंबिया भेजे, अहकाम भेजे, अकायद बताए, किरदार बताया, फिर कितनी बड़ी रियायत दी कि यार जिंदगी में जो कुछ भी कर चुके हो किसी लम्हे तो वापस आ जाओ, तो मरते दम तक वापस नहीं पलटे, फिर शिकायत किस बात की। वला किन अक्सर हुकुम लिल हक के करहून, तुम ऐसे तो वो लोग, तुम्हारी अक्सरियत तो है जो हक से नाराज रहते थे, नाखुश रहते थे कि यार ये क्या मुसीबत पड़ गई। एक तो इन मौलवियों ने ज़िंदगी तंग कर रखी है, ये बात बात पे हराम हलाल लिए खड़े हैं, ये बात बात पे थोड़ी थोड़ी देर बाद अजाने का शोर मचा रहे हैं, बे आराम कर रहे हैं, ये करते हैं, ये आप आज आपके माशरे में सुनते नहीं, ये जो कुछ हम सुनते हैं ये तो बराए नाम मुसलमान माशरे में हम सुनते हैं, काफर माशरा इससे कितना तंग होगा। कि दुनिया में तो तुम कहते थे कि ये क्या मुसीबत आ गई, हम तुम कार तुम नफरत करते थे दीन से कि न ये मौज से सोने देता है, न मज़े से खाने देता है, न मज़े से काम करने, हर काम में इसने रुकावट, यूं ना करो, यूं करो, यूं। अम अबरमू अमरा, बल्कि तुम लोग दीन के खिलाफ साजिशें करते थे, खुफिया तदबीरें करते थे, तजवीज़ें लड़ाते थे कि किसी तरह अम्बिया की तालीमात मादूम हो जाएं, किसी तरह नबी की बात लोगों तक न पहुंचे, किसी तरह दीन को रोका जाए। तुम भी तजवीज़ें करते थे, फ़ैना मुबरमून, हम भी हमने भी तजवीज़ की, वो जो तुम तजवीज़ करते थे आज उसकी सज़ा भी भुगतो, तुम्हारी तजवीज़ से दीन का तो कुछ ना बिगड़ा, नबुव्वत का तो कुछ ना बिगड़ा, कुरान को तो तुम न बिगाड़ सके, न रोक सके, न तब्दील कर सके, लेकिन हमारी तजवीज़ ये थी कि अब तुम उस तजवीज़ की सज़ा भी भुगतो। अम यहसबून अन्ना ला नस्मा व सिर्रहुम व नजवाहुम, ये
बेदीन और कुफार ये समझते हैं कि इनके खुफिया बातें और सरगोशियाँ अल्लाह करीम सुन नहीं रहे, ये साजिशें अंदर बैठकर और ये अंधेरों में जमा होकर जो दीन के ख़िलाफ़ तदबीरें करते हैं, तो ये इन्हें गलतफहमी है कि ये कर रहे हैं और अल्लाह को कोई इल्म नहीं। बला हम जानते हैं, तुम्हारे मुंह से बात निकलनी तो और बात है, जो तुम्हारे दिल में है वो भी जानते हैं, जो तुम आइंदा सोचोगे वो भी हमारे इल्म है, जो तुम कर चुके हो वो भी हमारे इल्म। और ये बातें जो तुम्हारे लबों से निकलती हैं वो रसूलुल्लाह अलैहिम या वो तो हमारे फरिश्ते तुम्हारे साथ हैं, वो भी लिख लेते हैं। अल्लाह का इल्म तो बेहदो बेहिसाब है, उसकी शान के लायक है, फरिश्ता जो मखलूक है वो भी लिख लेता है। ये तुम्हारी सारी बातें तो ये देखो कच्चा चिट्ठा लिखा हुआ है, तुम क्या समझते थे तुम छुप छुप कर तदबीरें कर रहे हो, उसका इल्म किसी को नहीं। तुम कहते हो अल्लाह का बेटा है और फलां भी अल्लाह का शरीक है और हिस्सेदार है, आप फरमा दीजिए मैं अल्लाह का रसूल और उसका नबी हूँ। कुल इनकान अलरहमान वलद, अगर अल्लाह का बेटा होता तो मैं अल्लाह का नबी और अल्लाह का रसूल हूँ। फाना अव्वलुल्लाबिदीन, सबसे पहले मैं उसकी इबादत करता, मैं अल्लाह का नबी और अल्लाह का रसूल हूँ, सबसे पहले अल्लाह मुझे ख़बर देते कि ये मेरा बेटा है, सबसे पहले अल्लाह की किताब में ख़बर आती, अल्लाह के नबी के पास आती कि ये मेरी औलाद है। तो औलाद मालिक ही की मिसाल होती है, उसका जुज़ होती है। अल्लाह का बेटा होता तो वो भी माबूद होता, तो तुम सबसे पहले मैं अल्लाह के बेटे की इबादत करता। फ़ाना अव्वलुल आबिदीन, लेकिन ऐसी बात है नहीं। सुभान रब्बिस समावात वल अर्द रब्बिल अर्श अम्मा यसिफून, वो आसमानों का भी मालिक परवरदिगार बनाने वाला कायम रखने वाला पालने वाला, यानी आसमान और आसमानों की सारी मखलूक, ज़मीन और ज़मीन की सारी मखलूक, अरश उला और अरश उला की सारी ज़रात मखलूक, जो कुछ जहाँ है वो सब का परवरदिगार पैदा करने वाला और पालने वाला है। लिहाजा उसकी शान इससे बुलंद है कि कोई उसकी बीवी हो या कोई उसका बेटा हो, ये मखलूक के औसाफ में से है, वो खालिक है। ये जो बातें तुम घड़ते हो वो इनसे बहुत पाक है। सुहाना रब समावात वल अर्द वल अर्द रब्बिल अर्शिल करीम रब्बिल अर्श अम्मा यसिफून, जो तुम ये बातें घड़ते हो ज़मीनों आसमानों अर्श अजीम का, वो रब है, बनाने वाला, कायम रखने वाला, पालने वाला, औसाफ देने सारी काम करने वाला वो है। बाकी उसके अलावा सारी मखलूक है, मखलूक उसका हिस्सा कैसे बन सकती। तो अगर ये इस बात पे इसरार करते हैं मेरे अभी फ़ज़र हम यखूदू व यलाबू, इन्हें आप छोड़ दीजिए, ये इसी तरह उलझे रहें और खेल तमाशे करते रहें। दुनिया में सबसे बड़ी सज़ा ये है कि किसी को छोड़ दिया जाए अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ से कि जो जी चाहते करता फिर, ये बहुत बड़ी सज़ा है। अगर तू बुराई से बाज नहीं आना चाहता कर के देख ले, करता रहे। गोया अल्लाह उसे रोज़ी तो दे रहा है, पाल तो रहा है, लेकिन उल्फत और मोहब्बत का ताल्लुक ख़त्म हो गया। नबी का दामन उसके हाथ से जाता रहा। फरमाया ने छोड़ दीजिए, खेल कूद में लगे रहें और तमाशे करते रहें। हत्ता युलाकू यौमहुमुल्लज़ी युअदून, हत्ता के जिस दिन का वादा है वहाँ पहुँच जाएंगे, खुद ब खुद समझ आ जाएगी कि क्या किया और करना क्या चाहिए था।
मौत आई तो आंखें खुल जाएंगी, कयामत होगी तो सब पता चल जाएगा, इन्हें कर लेने दीजिए। बहुवल्लज़ी फिस्समाए इलाहुम व फिल अर्द इलाह, वो वहदहु ला शरीक है, आसमानों ज़मीनों में वो एक वाहिद मुस्तहिक है इबादत का, कोई उसका शरीक नहीं। अर्ज़ो समा में हर जगह उसी की शहनशाही है, वही मालिक है, वही परवरदिगार है और वही माबूद बरहक है। वहुवल हकीमुल अलीम, वो दाना तर है और सब जानता है, वो जानता है, वो उसकी हिकमत का तकाज़ा है, किसको कहाँ कैसा पैदा करना है, किसको कौन से औसाफ देने हैं, किसको किस तरह से रखना है, किसको कितनी मोहलत देनी है, सब उसके इल्म और हिकमत के करिश्मे हैं। وَتَبَارَكَ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا, بہت برکت والی, بہت عظیم, بہت مبارک ذات ہے اس کی جس کی حکومت آسمانوں زمینوں اور ہر چیز پر ہے جو کچھ ارض و سما میں ہے. وَعِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ, वही जानता है क़यामत कब कायम होगी. किसी ने कोई चीज़ पैदा नहीं की, जिसने पैदा नहीं की उसे इससे क्या मतलब कि वो ख़त्म कब होगी. दुनिया में भी एक रिवाज है ना कि जो चीज़ कोई ईजाद करते है उसकी गारंटी भी देता है. तो बनाना ईजाद किसी और की हो, गारंटी को और देगा? जो ईजाद करता है वो गारंटी देता है. तो मखलूक को जिसने तख्लीक किया गारंटी भी उसी की है, तुम्हारा तो वो हौसला ही नहीं कि तुम उसे समझ सको. लिहाजा कब ख़त्म हो जाएगी ये उसके उस सदावार है, ये उसकी अजमत का तकाज़ा है. मखलूक इस बात को हज़म नहीं कर सकती, वही जानता है, क़यामत का इल्म उसी के पास है. हाँ ये बात यकीनी है, वह इलैही तुरजऊन, तुम इस बात पे कायम रहो कि तुम्हें वापस उसकी बारगाह में जाना है, उसकी तैयारी करो. जो काम उसको सजावार है उनकी फिक्र न करो, जो काम तुम्हारे ज़िम्मे है उसकी फिक्र करो. उलमाए हक फरमाते हैं ना कि अल्लाह ने सारी मखलूक की रोज़ी अपने ज़िम्मे ले ली, हमारी मेहनत से नहीं. हम जो मेहनत करते हैं अगर वो जायज़ करते हैं तो इबादत है, नाजायज़ करते हैं तो गुनाह है. रोज़ी वो देता है. कितने लोग हैं जो सारी दिन मजदूरी करते हैं, शाम को रूखी सूखी खाते हैं. कितने लोग हैं जो कुछ नहीं करते और मौज करते हैं, रिस्क वो खुद बांटता है. तो फरमाया जो काम अल्लाह ने अपने ज़िम्मे ले लिया था, इंसान सारा दिन उसकी फ़िक्र में तो लगा रहता है. जो इसके ज़िम्मे था तामीर आखरत, वो छोड़ देता. जो अल्लाह ने अपने ज़िम्मे लिया उसकी फ़िक्र में मर रहा है, और जो इसके अपने ज़िम्मे है उसका पता ही कोई. तो याद रखो तुम्हें वापस उसकी बारगाह में जाना है, उस वक्त की तैयारी करो. वला यमलिकुल लज़ीन यदऊन मिन दूनिही शफ़ा, ये जो अल्लाह के नाफरमान और अल्लाह को छोड़कर दूसरों ख्वाहिशात नफ्स, फर्जी देवी देवताओं या इंसानों की खिदमत में उम्र बसर कर देते हैं अल्लाह के हुक्म के खिलाफ, ये तो एक दूसरे की सफारिश भी नहीं कर सकेंगे. वो सफारिश कौन करता है? चोर चोर की सफारिश करेगा, डाकू डाकू की सफारिश करेगा?
सफारिश तो वही कर सकता है जिसने खुद जुर्म न किया हो, तो किसी मुजरम की भी सफारिश करे कि ये इससे रियायत की जाए। जो खुद मुजरम हो वो अपनी भुगतेगा, सफारिश करेगा। फरमाया ये तो एक दूसरे की बात भी नहीं कर सकेंगे। इल्ला मन शहद बिल हक वहुम यालमून, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने जिंदगी हक पर गुजारी। शाहिद बिल हक, हक के गवाह रहे, उनका अकीदा उनका किरदार सदाकत की गवाही देता रहा और अल्लाह ने उन्हें इल्म अता फरमाया, वो ज़रूर सफारिश कर सकेंगे, वो एक दूसरे की कमी खराबी की बात भी करेंगे। और इनसे पूछो, ये जो अल्लाह की इबादत नहीं करते, अल्लाह की औलाद बताते हैं, देवी देवता बताते हैं, इनसे अगर पूछा जाए, लवलैन सअलतहुम मन खलकहुम, इनसे ये पूछा जाए कि तुम्हें पैदा किसने किया, ये कायनात बनाई किसने, ये देवी देवता भी तो मखलूक हैं तुम्हारे, ये बुत भी मखलूक हैं, इंसान भी मखलूक, तो इनका बना पैदा करने वाला कौन है, लयकूलुनल्लाह, इनकी मजबूरी है, ये कहेंगे कि अल्लाह है जिसने सबको पैदा किया। ये अकल की मजबूरी है, उसे एक ताकत मानना पड़ती है। फन्ना यो फकून, जब अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया, रिज्क दिया, जान दी, आजाओ जवारे से दी, तो फिर तुम कहाँ, फिर तुम दूसरे की अतात कहाँ करते, फिर तो अल्लाह की क्यों नहीं मानते। वकील ही या रब इन्हा उला कौमल्ला युमिनून, अल्लाह के रसूल अर्ज करते हैं, या अल्लाह बड़ी मेहनत की, बड़ा मुजाहिदा किया, बड़ी कोशिश की, मानती नहीं, ये अजीब कौम है, ये बात समझने की कोशिश ही नहीं करते, ये नहीं मानते। इरशाद होता है फसफान, मेरे हबीब जो आपकी बात नहीं मानते, आप भी उनसे रुखे अनवर फेर लीजिए, जाने दीजिए उन्हें, बहुत बड़ी सजा है दुनिया में ये, इसी पे जहन्नम का खुलूद और हमेशगी है। इन्हें ज़रा वो तरफ भी देख लेने दीजिए, आप छोड़ दीजिए इन्हें, अब जिन्हें अल्लाह अल्लाह के रसूल ने छोड़ दिया, बाकी बचा क्या। फसफा अनहुम, आप इनसे रुख अनवर फेर लीजिए। वकुल सलाम, आप इनसे झगड़ा न कीजिए, अच्छी तरह से अलग हो जाए। यहाँ सलाम से ये मुराद नहीं है कि नबी करीम ने कहें अस्सलामु अलैकुम, काफिर को अस्सलामु अलैकुम कहना शरण हराम है। यहाँ सलाम से अलग हो, अच्छे तरीके से अलग हो जाना मुराद है, कि अगर ये नहीं मानते, यही इनका फैसला है, तो आप इनसे झगड़ा न करें, दुश्मनी न बनाएं, आप इन्हें कहें ठीक है तुम अपना काम करो, मैं अपना करता हूँ, आप इनसे अलग हो जाइए। फसौफ यालमून, बहुत जल्दी इन्हें समझ आ जाएगी कि करना क्या था, करते क्या रहे। ये बड़ी अजीब बात है, कुफर की सजा तो है ही, अल्लाह हमें माफ़ कर दे और बख्श दे। हम में भी अक्सरियत उन लोगों की है जो बेचारे नमाजें भी पढ़ते हैं लेकिन ज़िंदगी भर न वुज़ू का तरीका सीखा, न नमाज की सेहत याद की, ना अल्फाज याद किए, ना तर्जमा याद किए, अकायद की खबर ही कोई नहीं। मसाजिद में जाते हैं, जुम्मे को बयान होते हैं, वहाँ कभी सियासत डिस्कस हो रही होती है और कभी कुछ और कभी कुछ, ऐसी बदबख्ती का ज़माना है। मस्जिद में भी कोई अकीदे पे बात नहीं करता, कोई वुजू का तरीका नहीं बताता, कोई नमाज का सलीका नहीं सिखाता। जो रोज़मर्रा की ज़रूरी काम है, हलाल हराम जायज़ नाजायज़, वो कोई नहीं बताता। मस्जिद में भी जाऊँ तो
वही जो सियासतदान मैदान में लगे हुए हैं, उलमा मस्जिद में लगे हुए हैं, ऐसी बदबख्ती का ज़माना है। तो हमारे अकायद में भी और आमाल में भी बहुत कमियां हैं, कमज़ोरियां हैं। तो दुनिया के मामले में तो जब कमी कमज़ोरी आती है तो हम कोशिश करते हैं, भाग दौड़ करते हैं, मेहनत करते हैं। दीन के मामले में भी हमें दौड़ना चाहिए, पूछना चाहिए कोई ऐसा गोशा, कोई ऐसी किताब, कोई ऐसा अल्लाह का बंदा, कोई ऐसी जगह जहाँ अकायद भी बताए जाते हों, जहाँ कोई आमाल बताए जाते हों, जहाँ किरदार की सेहत। ये सब कुछ दुनिया के लिए तो हम करते हैं, दीन के लिए क्यों नहीं करते? तो फरमाया अगर ये इस तरफ से बेफिक्र हैं तो आप भी रुख अनवर फेर लीजिए, तो बात ख़त्म हो गई, इनसे अलग हो जाइए अच्छे तरीके से। फसौफ़ यालमून, बहुत जल्दी इन्हें पता चल जाएगा कि ये क्या करते रहे। अल्लाह करीम इस अंजाम बद से बचाए, तौबा की तौफीक दे, गुनाहों से निजात अता फरमाए और हुजूर का दामान रहमत नसीब फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह। हज़रत अमीर मोहम्मद अकरम आवान मद्द ज़िल्लहुल आली दारुल इरफान मिनारा ज़िला चकवाल में सालहा साल से कुरान व हदीस के ऊपर खिताबात कर रहे हैं और सिलसिला नक्शबंदिया उवैसिया के मुताबिक लोगों को ज़िक्र इलाही की तरबियत दे रहे हैं। वो कुरान पाक की तफसीर तरतीब वार बयान कर रहे हैं। तफसीर कुरान को वो मौजूदा मुल्की और बैनुल अक्वामी हालात के मुताबिक बयान करते हैं। मोटरवे से कलर कहार के इंटरचेंज से निकलते हुए कलर कहार की झील से होते हुए मियानी बोछाल और नूरपुर से गुजरते हुए दारुल इरफान मिनारा पहुंच सकते हैं। हज़रत अमीर मोहम्मद अकरम आवान ने बच्चियों और बच्चों की दीनी और दुनियावी तालीम के लिए सिकारा अकेडमी के नाम से एक दरसगाह भी कायम की है, जिसका इफ्तिताह मुल्क पाकिस्तान के सदर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने अपने दस्ते मुबारक से किया था। वो तमाम अहबाब जो इस्लाम की तलब रखते हैं उनसे गुजारिश है कि दारुल इरफान मिनारा ज़िला चकवाल में अमीर मोहम्मद अकरम आवान साहब के खिताबात से मुस्तफीद हों। वो हर जुमे को नमाज से पहले बयान फरमाते हैं। हर माह की पहली इतवार को माहाना इज्तिमा होता है जिसमें आप खुसूसी खिताब फरमाते हैं और पाकिस्तान के चारों सूबों से अहबाब इस इज्तिमा में शिरकत करते हैं। इसके अलावा यहाँ साल में दो मरकजी इज्तिमात भी होते हैं, एक रमज़ानुल मुबारक में एतिकाफ का इज्तिमा और दूसरा जुलाई और अगस्त में 40 दिन का इज्तिमा होता है जिसमें रूहानी तरबियत की जाती है। अपना खून सीमाब देकर इतना हम कर जाएंगे, नाम आका का चमन में फिर रकम कर जाएंगे।